तो कहाँ से आए अली भाई? गोविंदपुरी से आए हुए सर। गोविंदपुर से आए हो। तो ये जो आपने पीसी लिया है 12900K हाँ जी और सर। 790 मदरबोर्ड और 32 GB रैम, किस पर्पज के लिए लिया आपने? सर वो रेविट सॉफ्टवेयर होता है, उसमें रेंडरिंग वगैरह सब का काम होता है सर। तो भैया ने टोटल पीसी जो लिया है 1,25,000 रुपए का बना है भैया का। और इसमें हमने लगाया है 12900K प्रोसेसर। वो यूज किया हुआ है हमने गीगाबाइट का Z790 UD 4 रैम स्लॉट है। इसमें हमने रैम यूज किया है आपको कोर्सर का DDR5 5200 MHz, रैम 16 GB की 2 लगाया हुआ है। और इसमें जो हमने SSD यूज किया हुआ है आपको 512 GB WD NVMe ब्लू, जिसकी 5 साल वारंटी होती है। इसमें हमने ग्राफिक कार्ड यूज किया हुआ है गीगाबाइट का 3060 12 GB। इसमें हमने जो आपको एयर कूलर यूज किया हुआ है डिपकूल का AG400। इसमें जो हमने SMBS यूज किया हुआ है डिपकूल का 750 वाट 80+ ब्राउन्ज। और इसमें जो हमने यूज किया हुआ है आपका कीबोर्ड माउस लॉजिटेक का कीबोर्ड माउस कॉम्बो है। और इसमें जो हमने कैबिनेट यूज किया हुआ है एंटी का 2 फैन है और विद सिंक के साथ है। मदरबोर्ड से सिंक हो जाता है, 211 मॉडल होता है। तो टोटल ये पड़ा है 1,85,000 रुपए का। इसमें मॉनिटर भी हमने यूज किया हुआ है BenQ का GW 2780। टोटल ये 1,25,000 रुपए का पड़ा है भैया का कंप्यूटर पक्का मिल के साथ।